अक्सर आपने देखा जाता है कि घर पर रखी पुरानी चीजें काम में नहीं आने के कारण खराब हो जाती है। इन चीजों से कई बार ऐसा काम किया जाता है जिसके बारे में देखकर हर कोई चकित रह जाता है। टाइपराइटर भी ऐसी ही चीज है जो आज के समय में इसका इस्तेमाल बहुत हो गया है। लेकिन आज आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो टाइपराइटर से तस्वीरें बना रहा है। बंगलौर के एसी गुरुमूर्ति ऐसे आर्टिस्ट है जो सिर्फ टाइपराइटर में अक्षरों, चिन्हों और अंकों का इस्तेमाल करके ही बहुत ही सुंदर सुंदर चित्र बनाते हैं। लेकिन टाइपराइटर में इस तरह से चित्र बनाना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि छोटी सी गलती होने पर उस चित्र को दोबारा शुरू से बनाना पड़ता है।